हरदोई के शाहाबाद में बारिश के बाद नगर की कई गलियां कीचड़ और दलदल में तब्दील हो गई है, जिससे लोगों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। स्थानीय लोगों का आरोप है कि सड़क निर्माण कार्य अधूरा छोड़ दिए जाने के कारण जगह जगह गड्ढे, जल भराव और कीचड़ फैल गया है। इससे स्कूली बच्चों, बुजुर्ग महिलाओं और दोपहिया वाहन चालकों को रोजाना दिक्कत हो रही है। नगर वासियों ने नगर पालिका की कार्यशैली पर सवाल उठाते हुए जिला अधिकारी और संबंधित अधिकारियों से सड़क निर्माण जल्द पूरा कराने तथा जल भराव की समस्या से राहत दिलाने की मांग की। इस न्यूज में इतना ही। अन्य खबरों के लिए जुड़े रहिए ITN नेशनल के साथ। ITN नेशनल